बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह देख लो, मैं तुहानू वीडियो दिखा रहा 14 बकरियां दी। 14 बकरियां दी लाट दिखा रहा माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत भारी बकरे, वजनी बकरे है यार। देख लो मेरे भाई, यार चेक कर लो, दोंदे और खसी बकरे। चेक कर लो मेरे भाई, यार देख लो, मैं तुहानू वीडियो दिखा रहा, बहुत खूबसूरत अच्छे बकरे, भारी बकरे। देख लो जी, इनका 14 बकरियां का मैं 52,000 रुपया प्राइज़ दस रहा जी। ठीक है मेरा भाई, यार चेक कर लो, भारी तो भारी बकरे माशाल्लाह, वजनी बकरे अच्छे वाले, प्योर नुकरे बकरे माशाल्लाह, नागरे माशाल्लाह, दोंदे और खसी बकरे। मेरा भाई यार चेक कर लो, 14 बकरे की लाट है ये। यार देख लो जी, फिलहाल असी इन्हों नवावा दवावे तैयार करके माशाल्लाह चेक करा दिया जी। देख लो मेरा भाई, अगर कोई किसी दोस्त भाई ने साढ़े नाल सौदा करना है, इंशाल्लाह जायज़ मुनासिब रेट ना देंगे। 52,000 रुपया इनकी मैं प्राइस दस रहा मेरा भाई। भारी बकरे माशाल्लाह, वजनी बकरे। देख लो 14 बकरियां की लाट है, दोंदे, कोई एक दो विच चौगे हो सकते, बाकी सारे टोटल दोंदे बकरे हैं मेरा भाई। चेक कर लो, वजनी बकरे भारी, 52,000 रुपया इनकी प्राइस है। देख लो मेरा भाई, 52,000 रुपया इनकी प्राइस है पुट्ठा। देख लो, अगर किसी दोस्त भाई को 2 चाहिए, 4, 5, 10 जिन्ने चाहिए, इंशाल्लाह जायज़ मुनासिब रेट में देंगा। ठीक है मेरा भाई, आज चेक कर लो माशाल्लाह, बहुत भारी बकरे, खूबसूरत अच्छे बकरे। ठीक है, 14 बकरियां की लाट दिखा रहे हैं माशाल्लाह। ठीक है जी, कोई दोस्त साढ़े नाल सौदा कर सकता है, घर बैठे मंगवा सकता है। ऑनलाइन जो चीज़ दिखाएंगे इंशाल्लाह वही जो चीज़ दिखाएंगे वही देंगे मेरा भाई, और जायज़ मुनासिब रेट में देंगे। देख लो जी, अल्लाह अल्लाह पर भरोसा करना होगा, ये ईमान का सौदा मेरा भाई। देखो जी माशाल्लाह, बहुत प्यारे खूबसूरत अच्छे बकरे हैं, राइट। देख लो जी, अल्लाह